बीटरूट की कार्विंग करने के लिए बीटरूट को हम इस तरीके से छीलेंगे। इसका हम फ्लेवर बनाएंगे तो हमें इस तरीके से छीलना है। ऐसे करके आपको छील लेना है। अभी हम इसका फ्लेवर बनाएंगे। रोज बनकर तैयार हो चुका है, आप देख सकते हो। अब इसे रखेंगे साइड में।